नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम सौरभ है और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल रियल टॉक सौरभ। आज हम बात करेंगे इंजन मिस फायरिंग पे। एक गाड़ी आई है, वो गाड़ी मिसिंग कर रही है और आज बिना कंसल्ट लगाए गाड़ी को ओके करेंगे। ठीक है, कंसल्ट नहीं लगाएंगे, जो सिस्टम होता है वो नहीं लगाएंगे गाड़ी में और फॉल्ट को ढूंढेंगे मिसिंग कौन से सिलेंडर से है, कहाँ से है, कैसे है और कौन सा पार्ट ख़राब है, वो चीज़ चेक करके उसको रिप्लेस करेंगे और मिस फायरिंग को ख़त्म करेंगे इस गाड़ी में। ठीक है फ्रेंड, तो चलो शुरू करते हैं। एंड जिस भाई ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, जिनसे धन्यवाद, और जो भी नया भाई वीडियो देख रहा हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों हम आ गए हैं इसी गाड़ी पे जिस गाड़ी में मिसिंग थी। तो अभी चेक करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे पहले गाड़ी को और ये देखेंगे मिस फायरिंग है कि नहीं है। ठीक है, तो मैं बोलता हूँ स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट करो। और एसी ऑन करने पे तो बहुत बुरी तरह दर्द है। एसी ऑन कर दो। ये देखो, ऑफ कर दो एसी। कितनी बुरी तरह ये धड़धड़ा रहा है। अब हमें सबसे पहले ये ध्यान से देखना है कि ये कंफर्म करना है मिस फायरिंग हो कौन से सिलेंडर में हो रही है। 3 सिलेंडर है, एक इसके नीचे है, एक ये है और एक ये है। ठीक है, तो पहले ये निकाल के चेक करेंगे यहाँ तक सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक है, हम कंफर्म हो जाएंगे। अगर यहाँ इनको निकालने से कोई मूवमेंट होती है तो पता चल जाएगा कि यहीं दिक्कत है। सबसे पहले 3 नंबर के निकालेंगे ये कनेक्टर जो है। ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसको निकाल दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ठीक है, अब निकालता हूँ इसे। ये देखो, यानी ये सिलेंडर काम कर रहा है। ठीक है, ये देखो होगी ना ओके। इसको निकालूंगा तो फिर से दिक्कत आ जाएगी इसमें। ये देखो, ये लगा दिया, अभी देखो ओके हो गया। यानी इस सिलेंडर के अंदर कहीं ना कहीं दिक्कत है, या यहाँ तक सप्लाई चेक करेंगे पहले, फिर उसके बाद इस इग्निशन कोयल को निकाल के देखेंगे और प्लग को देखेंगे। ठीक है, चलो तो इग्निशन कोयल निकालता हूँ पहले। स्टार्ट कर गाड़ी। अब इस कनेक्टर पे हम सप्लाई चेक करेंगे आ रही है कि नहीं आ रही है। स्टार्ट कर दे। इसको यहाँ ले लो, मल्टीमीटर इसको यहाँ रख लो। सप्लाई हम गाड़ी में किसी में भी यहाँ पे रख के करते हैं चेक, इस जगह पे रख के, कोई भी गाड़ी हो। ठीक है, 12 वोल्ट से ज़्यादा नहीं होता है किसी में भी। तो यहाँ हम चेक करेंगे, इसमें अगर रीडिंग बढ़ी तो इसका मतलब सप्लाई आ रही है। हाँ, तो इस पे सप्लाई आ रही है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है वायरिंग में। अब इग्निशन कोयल, ये देखो आ रही है ना सप्लाई 8.67। तो ये कनेक्टर पे ओके है, वायरिंग में कोई दिक्कत नहीं है। इग्निशन कोयल में डाउट है कहीं ना कहीं। हटा लो, हटा लो। ये कनेक्टर ओके है, इग्निशन कोयल खोलूँगा, अब इसको चेक करूँगा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इग्निशन कोयल निकाल लो। फंस रही है क्या? हाँ, अब दिक्कत है इसी में ही, कुछ ना कुछ गड़बड़ है। इतने आराम से, ये तो आराम से निकल जाती है, फंस गई है इसमें, कुछ ना कुछ दिक्कत आ गई है नहीं क्या हुआ? हाँ ठीक ठाक है, दिखाओ ज़रा। गरम हो रही है। ओहो, गरम भी बहुत हो गई है। हाँ ये देखो, ये देखो ध्यान से, ये इग्निशन कोयल ख़राब हो गई है यहाँ से, और ये ना अर्थिंग ले रही है हेड में। ठीक है ना, इस तरह से नहीं होती है इग्निशन कोयल की ओके कंडीशन, ऐसे होती है जैसे ये है यहाँ पे।
बट ये ऐसी हो गई है, यहाँ से जल सी के बर्न हो गई है ये। तो ये इग्निशन कोयल ख़राब हो गई है। इसमें मैं दूसरी इग्निशन कोयल डालता हूँ, डाल के चेक करेंगे। फिर ले आ भाई, दूसरी इग्निशन कोयल ले आ। तो ये ले ली मैंने नई इग्निशन कोयल, ठीक है, दूसरी ले ली मतलब। अब इसे लगाएंगे, चेक करेंगे इंजन की कंडीशन को। फिट कर दे बाबू। बोल्ट टाइट कर दे। चलो स्टार्ट करो। इग्निशन कोयल लगा दी हमने, पुरानी वाली ये रखी, ये वाली पुरानी है। ओके हो गई गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं है, इंजन बिल्कुल स्मूथ है। एक्सीलेटर दो, एसी ऑन करो। ये देखो ओके हो गया इंजन एकदम। अब कोई इसमें जर्किंग वगैरह कुछ नहीं है। ये देखो कोई जर्किंग नहीं है इंजन, ठीक है। बंद कर दो। तो यही था, इसमें इग्निशन कोयल ये ख़राब थी इस गाड़ी की, इस वजह से मिसिंग कर रही थी गाड़ी। ये 3 नंबर इग्निशन कोयल, ठीक है, ये यहाँ से ख़राब हो गई थी। तो हो गया ओके। तो फ्रेंड्स, हमने देखा इस गाड़ी में मिसिंग को कैसे चेक किया, पता लगाया, और कैसे उसका इग्निशन कोयल हमने चेंज कर दिया। बट प्रोसेस क्या है वो एक बार मैं आपको बता देता हूँ। अगर कोई मिस फायरिंग की गाड़ी आती है, उसमें सबसे पहले क्या होता है, हम निशान के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, हम सिस्टम लगाते हैं, और सिस्टम लगा के हमें पता चल जाता है, वो सिस्टम बता देता है कौन से सिलेंडर में दिक्कत है, ठीक है। बट अगर सिस्टम तुम्हारे पास नहीं है तो कैसे पता करोगे, ठीक है। तो उसका प्रोसेस यही है, सबसे पहले वायरिंग चेक करो, कनेक्टरों को चेक करो, उस पर प्रॉपर सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है। अगर उस पर प्रॉपर सप्लाई है तो इग्निशन कोयल चेक कर लो, इग्निशन कोयल भी ओके हैं तो फिर प्लग चेक कर लो। प्रोसेस यही है, ठीक है। मिसिंग और भी बहुत तरीके से आती है, मान लो फ्यूल प्रॉपर नहीं आ रहा हो तो भी गाड़ी मिसिंग करेगी, कहीं से वायरिंग कट जाती है तो भी मिसिंग करेगी, ठीक है। तो बहुत सारे रीजंस होते हैं, मिसिंग के लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। मतलब किस किस चीज़ से मिसिंग में दिक्कत आ सकती है गाड़ी में। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब तो ज़रूर करो यार। थैंक यू सो मच। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। चलो, जय हिंद।